की शुरुआत होती गाइस एलविश भाई के साथ। जी हाँ दोस्तों, हमने इनका नाम एलविश भाई रख दिया है। अरे एलविश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या? अब इन्हें नीचे छोड़ देते हैं दोस्तों। ये हमारा मुर्गा राजा है दोस्तों, ये बीमार हो रहा है, इसके लिए दवाई लेकर आनी है दोस्तों। इनसे मिलिए, ये है मुमताज, ये राजा की बहन है दोस्तों। और इनका तो आपको पता ही है दोस्तों, ये है जेट भाई। अब सुनो भाई को खाना दे देते हैं दोस्तों, और थोड़ा सा खाना मुमताज और काली जासू उसको भी दे देते हैं। और तेरी गाय जेट भी आ गया, खाइए जेट भाई खाओ। अनारकली को भी थोड़ा सा खाना दे देते हैं दोस्तों। जो भाई हमें देखकर भाग गए दोस्तों। आज इतना ही, मिले हैं कल।